अचानक अर्थक्वेक आ जाए तो आप क्या करोगे? सबसे पहले रेडियो, टीवी या इंटरनेट से लेटेस्ट न्यूज सुनो। फैमिली के साथ मीटिंग स्पॉट और डिजास्टर प्लान डिसाइड करो। सप्लाई किट रेडी रखो, जैसे फूड और वाटर, फर्स्ट एड, फ्लैश लाइट, विसल। हैवी चीजें फ्लोर या लो शेल्फ्स पर रखो। हैंगिंग आइटम्स, टीवीज और एसी सिक्योर करो। तीसरा, अर्थक्वेक आते ही काम रहो, पैनिक मत करो। ड्रॉप, कवर और होल्ड ऑन। हैंड्स और नीज पर गिरो, हेड और नेक कवर करो। पास में टेबल हो तो उसके नीचे क्रॉल करो और होल्ड करो। अगर बेड पर हो तो पिलो से हेड को प्रोटेक्ट करो और वहीं रहो। जब शेकिंग रुक जाए तब इंजरीज चेक करो।